कहाँ पर आए हो? लाहौर में। क्या खाने आए हो? चोल। चोल के चावल? दाल चावल खाने। चोल चोल। अच्छा, ये इन्होंने फ्री खिलाए हैं? नहीं, पैसे दिए हैं। कितने पैसे दिए हैं? 120। मेरे को 200 नान टिक्की की 25 शुरू कर रहे हैं। ठीक है। आपकी 3 ब्रांचें हैं? टोटल 6 है। टोटल 6 ब्रांचें हैं आपकी। कहाँ कहाँ पड़ा है? पहली ब्रांच जो है ना कश्मीरी गेट में। कश्मीरी गेट में है। और उसके बाद जो है ना रंग महल में है। रंग महल में दूसरी ब्रांच। तीसरी ब्रांच? तीसरी ये कहाँ? डालमी बाग वाली मस्जिद। अच्छा। चौथी ब्रांच रोड पे है। ब्रांच रोड है। और 5वीं? पंजाबी स्टोर के पिछली साइड पे। और 6ठी? और चौथी है 5वीं अनारकली में और 6ठी हाल रोड पे। अच्छा, ज़बरदस्त हो गया, गुड हो गया। आपकी 6 आपकी ब्रांचें हैं। हाँ जी। और कब से आप ये काम कर रहे हैं? ये तकरीबन 11 साल हो गए। 11 साल आपको हो गए ये काम करते हुए? माशाल्लाह, ज़बरदस्त यार, बहुत आला। मैंने आपके चावल खाए हैं, बहुत अच्छा आपका टेस्ट है। बहुत शुक्रिया आपका।
खाने आए हो? चौल चौल दाल या चावल? दाल चावल खाने अच्छा चौल चौल। अच्छा ये इन्होंने फ्री खिलाए हैं? नहीं पैसे दिए हैं। कितने पैसे दिए हैं? 120 120 रुपए। हाय चलो मैं तुझे पैसे तुम्हारे जी तुम्हारे पैसे मैं दे दूँ? नहीं रहने दे उन्हीं का। नहीं आप मेरे छोटे भाई हो, आप खा लो। और कैसे हैं दाल चावल? मजेदार है कि हम रोज खाते हैं इनसे। रोज खाते हो? जब और तरफ और कुछ नहीं खाते? नहीं ये इनसे दाल चौल खाई। चलो मतलब आपको डेली आप खाते हो, आपको मज़ा आता है। मतलब ये लाहौर के सबसे अच्छे और बेहतरीन दाल चावल हैं और साथ शाम टिक्की भी है, ऐसे ही है? हाँ जी ऐसे। आपका नाम क्या है? हसनैन। हसनैन माशाल्लाह बहुत प्यारा नाम है आपका। तो आप दाल चावल खाओ, खा के दिखाओ कैसे खाते हो। जैसे खाते हैं ये बाल कहाँ से? बाल नमे लवाया। ये लाहौर से करवाए हैं। लाहौर से। कौन से गाँव से हो? ये नारवाल। नारवाल। नाड़ोवाल से हो? जाए हाँ ठीक है जाओ।